And to quote Thomas Babington Macaulay, who was the famous Britisher behind Macaulayism, he said that there is a liquidation of indigenous culture, that is Indian culture, which is necessary. So coming to the point of revolution, isn't that an evolution of devolution which India is going through, in your terms? I didn't get your question actually. What you have said? नहीं एक मिनट जो आप क्रांति मानते हैं वो अराजकता मान भी सकते हैं ना an anarchism in the words of Joker he said no, introduce an anarchy no there is a confusion I am telling you first of all I am not revolutionary and I don't demand any revolution I am unemployed and I want employ I face discrimination so I want equality I can see I can observe injustice in the society so I want justice I never said for the revolution I always try to endorse the preamble of this constitution we the people of India if we the people of India and we are unemployed we are uneducated we are facing discrimination in the name of religion in the name of having something in the name of wearing something in the name of to marry someone this is the discrimination if we want to establish a good best nation we have to follow the idea of equality and if demanding equality is revolution yes we need revolution and I am revolutionary hello kanhaiya हेलो क्या मैं सवाल कर रहा हूं आपसे पहली बात यह है कि मैं किसी सियासी जमात का रुकन नहीं हूं तो एक गैर जानिबदार शख्स होने के नाते मेरा यह आपसे सवाल है हम लोग सब आपको मालूम है सामीन के रिएक्शन से आपको मालूम है कि जो आप जद्दोजहद कर रहे हैं पूरी हिमायत हम कर रहे हैं लेकिन हमारे दिल में एक गैर जानिबदार शख्स होने के नाते हमारे दिल में कुछ खौफ है कुछ शुबा है और आप जिस तहरीक और जिस नजरिए से हमदर्दी रखते हैं दूसरे ममालिक और तीन मिसालें देता हूं चाइना नॉर्थ कोरिया और साबिक सोवियत यूनियन आप जमहूरियत की बात कर रहे हैं इंडिया अभी भी एक जमहूरी मुल्क है प्लीज मेक द क्वेश्चन शॉर्ट जमहूरी मुल्क है आप जो जिस तहरीक से हमदर्दी रखते हैं तारीख गवाह है कि जब भी आप लोग इक्तदार में आते हैं जब तख्त पर बैठे हैं तो जमहूरियत बाकी नहीं रहती है तो वो खौफ हमारे दिलों से कैसे निकालेंगे आप This is very classical question. Ki if you are saying Lal Salam, it means you are a communist, and being communist, you cannot support democracy. This is very common perception. First of all, for me, if I say Lal Salam, it means I am supporting the idea of revolution, and the great revolutionary Bhagat Singh. He said Inqilab Jindabad and Inqilab is translation of revolution in Urdu so what Bhagat Singh is saying Inqilab Jindabad that is the same what when I am saying Lal Salam one thing and second thing with Lal Salam I always say Jai Bhim when we say Jai Bhim is the idea of Baba Saheb Bhimrao Ambedkar and he is the main architect of democracy in this country So how can you say that I am anti-democratic? If you are giving some examples about North Korea or China or Russia, this is a very basic thing. Lenin said, democracy is indispensable to socialism. जब लेनिन के आइडिया पे ही जो कंट्री नहीं चला, उस कंट्री में कौन सी क्रांति आई ये बात मुझे आप बता दीजिए। जो कंट्री माओ के आइडिया पे ही नहीं चला, माओ क्या बोले थे? कि कैपिटलिज्म का विरोध करो चाइना आज सबसे बड़ा नियोलिबरलिज्म का सपोर्टर है तो वो कंट्री में कौन सा रेवोल्यूशन हुआ है और नॉर्थ कोरिया में जो हो रहा है देखिए एक बात समझिए नाम रख लेने से कोई क्रांतिकारी तो नहीं हो जाता है अब नाम हम रख लें कम्युनिस्ट पार्टी और तलवार लेकर के लोगों की जाकर के गर्दन उतार दें तो हम कैसे कम्युनिस्ट हैं सबसे पहली बात जो है जब ये आइडिया एक आइडिया जो होता है जब आइडिया सोसाइटी के अंदर फ्लोट करता है तो उस आइडिया के जो विरोधी लोग होते हैं
वो उस आइडिया को डिलेजिटिमेट करना शुरू करते हैं। देखिए मैं कोई आइडिया नहीं हूं, मैं एक इंसान हूं, मुझे किस तरीके से डिलेजिटिमेट किया जाता है। 3000 इसकी मां कमाती है तो हवाई जहाज का पैसा इसको कौन देता है? हु इज पेइंग फॉर द फेयर ऑफ एरोप्लेन? ये मेरे बारे में कहा जाता है, तुम्हारे चाचा देते हैं। कौन देता है भाई? सरकार से लड़ ही रहे थे फेलोशिप के लिए, हमारा फेलोशिप बंद कर दिया गया, अपने फेलोशिप के पैसा से ट्रेन का टिकट कटाते हैं और आपके पैसे से जो है यहाँ पे लिटरेचर फेस्टिवल अटेंड करने के लिए आए हैं। लेकिन ये बोला क्यों जाता है? ये किसी भी आइडिया को डिलेजिटिमेट करने के लिए बोला जाता है। मार्क्सिज्म जब आया दुनिया के अंदर, आज भी हम लोगों को एकेडमिक्स के अंदर मार्क्सवाद पढ़ना पड़ता है, एंड फॉर द रिसर्च मेथोडोलॉजी दे आर ओनली टू काइंड ऑफ मेथड, वन इज मार्क्सिस्ट एंड अनदर इज एंटी मार्क्सिस्ट। और आज भी जो वो मार्क्सवाद है जिसको कहते हैं ना, वो पूरे के पूरे एकेडमिया को आज भी हॉन्ट कर रहा है। और जब रिसेशन आया था, उस रिसेशन के दौरान दोबारा से कैपिटल की बिक्री बढ़ गई थी, बेस्ट सेलिंग किताब होने लगा था दुनिया के अंदर। तो वो जो एक आइडिया था, उस आइडिया को बदनाम किया गया। और सही कहा सर ने, उस वक्त तो फेसबुक था नहीं कि एनडीटीवी के बैन के खिलाफ हम लोग पोस्ट लिखना शुरू कर देते। उस समय तो नॉलेज जो है उसको और ज्यादा हेजोमनाइज करके रखा गया था, इंफॉर्मेशन को और ज्यादा हेजोमनाइज किया गया था। तो जो आइडिया है उस आइडिया को लोगों तक पहुंचने नहीं दिया गया, उसकी बदनामी लोगों तक पहुंचा दी गई है। अब आप मुझे बताइए, इस देश का कितना हिंदू है जो कुरान पढ़ करके इस्लाम को समझता है? कितना आदमी है इस देश का? कितना आदमी है जो महात्मा गांधी का हिंद स्वराज पढ़ करके गांधीवाद को पढ़ समझता है? इस देश में कितना आदमी है जो चेगवेरा का तस्वीर लगा लेता है अपनी टी शर्ट पे और अपनी टोपी पे और वो चेगवेरा को जानता हो कि चेगवेरा कौन है? तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि हम किसी भी आइडियोलॉजी को बिना जाने ही उसके बारे में उसके ज्ञानी बन जाते हैं। अब क्या कहा जाएगा कि 35 साल में आपने बंगाल में क्या कर लिया? भाई 35 साल में बंगाल में हमने कुछ नहीं किया, लेकिन 35 साल में हमने जो बंगाल में किया वो तुम जो है उत्तर प्रदेश में करके दिखा दो। तुम लैंड डिस्ट्रीब्यूशन कर दो उत्तर प्रदेश में, फिर हम समझ में आ जाएगा। फिर बिहार में तुम लैंड डिस्ट्रीब्यूशन कर दो। प्रॉब्लम देखिए क्या है, किसी भी आइडियोलॉजी को इतना ज्यादा डिलेजिटिमेट कर दिया जाता है कि करेक्ट इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचता ही नहीं है। और कोई भी इंसान, पहली बात तो ये दावा नहीं कर सकता है कि वो कम्युनिस्ट है, क्योंकि कम्युनिस्ट, बिल्कुल मेरे भाई साहब सही कह रहे थे, कम्युनिस्ट होने का मतलब है कि आप आइडिया ऑफ एवोल्यूशन में बिलीव करते हैं, और एवोल्यूशन तो रोज होता है ना, फिर आप कैसे कह सकते हैं कि हम कम्युनिस्ट बन गए हैं? अगर आप किसी भी चीज को ट्रांसफॉर्मेटिव स्टेज में देखते हैं, डायलेक्टिकली देखते हैं, तो 5 मिनट पहले जो आप थे 5 मिनट बाद वो नहीं है। अच्छा, तो कोई भी इस तरीके का आइडियोलॉजिकल स्टेग्नेशन तो नहीं कर सकता है। दिस इज द लास्ट सबमिशन। आइडियोलॉजिकल स्टेग्नेशन तो नहीं कर सकता है। इसका मतलब ये है कि किसी का भी ये दावा करना कि मैं कम्युनिस्ट हूं सबसे गैर कम्युनिस्ट स्टेटमेंट है। और कोई भी इंसान जो ह्यूमैनिटेरियन नहीं हो, डेमोक्रेटिक नहीं हो, वो कम्युनिस्ट तो कतई नहीं हो सकता है। और ये जो कम्युनिस्ट पार्टी के नाम पे हंगामा दुनिया में हुआ है, अंतिम बात बोल करके अपनी बात खत्म करूंगा, हिटलर की पार्टी का नाम भी सोशलिस्ट पार्टी था।